नमस्कार जय जगन्नाथ एंड गुड आफ्टरनून गोटे नुआ वीडियो इनफॉर्मेटिव रहिबो एंड को आपनकर को प्रिपरेशन को पार्ट को बिलोंग करछ मागु कहथिबे एंड जो माने किसी किसी करू भी ना प्रिपरेशन करना डेफिनेटली इट्स ए इनफॉर्मेटिव वीडियो बहुत किसी जिन शिखिया पाइबे एंड ऑब्वियसली गोटे नुआ टेक्नोलॉजी साइंस एंड टेक रे हमें पाइबा एटा पशु को हत्या न करी मध्य आपण मांस खाई परिबे राइट तो आम जा तो को पार्ट आपन कहबी एटा साइंस एंड टेक्नोलॉजी जीएस पेपर 3 रे जाउची एंड नॉर्मल एप्टीट्यूड मध्य एटा केते डेवलप हलानी वर्ल्ड तो आम सीटा मध्य जानि परिबा एंड बेसी विलंब करबानी आउ को जीवा तो यूएसडीए आमर जो डिपार्टमेंट एटा यूएस रो न्यूज़टा बेसिकली आनी कहीं बिकज आग को डेवलपमेंट होची तो आमर तो सोसाइटी वेस्टर्नाइजेशन आड़ को जाऊँगी जोटा कि मोर नेक्स्ट वीडियो तापर ही अच्छी नॉट एक्जाक्टली सेटा बट से उपरे एनीवेज तो यहाँ यूएसडीए अप्रूव करिछि कि फर्स्ट लैब ग्रोन मीट राइट तो ये कौन अच्छी मुझे कहबी बट सर्ट कही कि माने एथिरो कौन हम कि आपंक एनवायरमेंटल इंपैक्ट कम ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम तो केमिति डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपंक मांस खाइबा उपरे एनवायरमेंट डिपेंड करुँच तो सेटा गोटे कनेक्शन करिछि एंड लास्ट में देखो बहुत इनफॉर्मेटिव रहिबो राइट बहुत किसी नुआ नुआ जिनस आप जाना पाइबे एंड लैब ग्रोन मीट कहूँ आम ताकू राइट क्लियर फॉर सेल इन यूनाइटेड स्टेट्स तो आप कहते भाई यूनाइटेड स्टेट्स आमको कहीं फरक पड़ुची भाई फरक पड़ुची राइट एबे अप्रूव होती तो अप्रूव आगुरी भी सिंगापुर रे एटा माने चलित प्रचलन अच्छी लैब ग्रोन मीट जो जो स्टेट जो जो देश जमीती अप्रूव करुच्ची से ये सब चली तो कौन लैब ग्रोन मीट से नॉर्मल मीट राइट यूएसडीए अप्रूव फर्स्ट ऑफ सेल कल्टिवेटेड मीट कौन मुझे आगे डिस्कस करी टू अमेरिकन मैन्युफैक्चरर्स सब ना तो जाना किसी दरकार नहीं टेक्नोलॉजी आप जानतु राइट गुड मीट व्हिच हैज बीन सेलिंग इट्स प्रोडक्ट्स इन सिंगापुर जहाँ कही मीट विदाउट स्लॉटर माने माने पशु को हत्या नक राइट बहुत आम जो जर्जरित कही पार आम ह्यूमेन अप्रोच काइंड अप्रोच आम दया दयावान हवा दयाशील हवा मीट आपंक निज प्रोटीन जो डाइट अच्छी तापर कंप्रोमाइज करने को पड़ोनी एंड इट ऑल्सो हेल्प फाइट क्लाइमेट चेंज जो आमर क्लाइमेट चेंज प्राकृतिक विपर्य सब जिन हो इम्पैक्ट पकेब तो एंड जाए देखो सेल कल्टिवेटेड मीट कौन आम डिस्कस करवा एंड कौन इम्पैक्ट रोज लास्ट स्लाइड में ऐड करी राइट एनिमल एग्रीकल्चर एमिट्स ग्रीन हाउस गैसेस केते कौन रोचे आम जो पोल्ट्री फार्मिंग करुचे तो से सब जिन डिटेल्स अच्छी लास्ट देखो तो यहाँ गोटे न्यूज़ थिला साइंस एंड टेक द हिंदू न्यूज़ थिला यहाँ सेल कल्टिवेटेड चिकेन राइट वाई आर स्टेक होल्डर्स हेलिंग तो कार्बन एमिशंस को मध्य एफेक्ट करिवो कमेइबो तो इट्स अ गुड स्टेप टेकन बाय द यूएस फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन एफडीए आम जो कहूँ राइट तो आम जी आगे मु ऑलरेडी स्लाइड ऐड कर बहुत किसी जिन तो कैलिफोर्निया बेस्ड कंपनीज वर क्लियर टू सेल कल्टिवेटेड मीट ऑफिशियल नेम चिकेन मीट दैट इज ग्रोन इन अ लैबोरेटरी फॉर ह्यूमन कंजम्पशन तो मीट जोटा कि आम लैब रे बना होची एंड आम से पशु को हत्या नकरी मध्य मीट खाइबा किसी कंप्रोमाइज हेबन आपन प्रोटीन डाइट हो जहाँ भी डाइट अच्छी किसी कंप्रोमाइज हेबनी एंड कहीं करुचे यहाँ बिकज चिकेन इज द सेकंड मोस्ट वाइडली कंज्यूम्ड मीट इन द वर्ल्ड माने अधिका माने कंज्यूम करा जाउची आपन अधिका खिया जाउची चिकेन जो गोटे मीट अच्छी राइट फॉर इट्स यू नो प्रोटीन कंटेंट तो यहाँ एफएओ जो अच्छी एफएओ विषय टी जानी वर्ल्ड फूड डे 16 अक्टोबर एंड एफएओ रो ये रोम इटली हूँ हेडक्वार्टर राइट क्यूडोंग्यू तार हेड तो ये आप मन रखी हेल्ड बाय रिड्यूस कार्बन एमिशन से इम्पोर्टेंट राइट तो जीवा आग को तो ये जाना कि टेक्नोलॉजी कौन ये माने यूज हो तो सेल कल्टिवेटेड चिकेन कौन तो एक्चुअली कौन सेल कल्टिवेटेड चिकेन कौन हो आइसोलेटेड मीट आइसोलेट द सेल्स जो रोचे सेल्स रु है चिकेन रु सेल्स काढ़ा जाऊँगी एंड ताको गोटे आइसोलेट जगह आइसोलेटेड करके जगह रखा जमी ये केस भितर अच्छी एटा राइट तो से रखा जाऊँगी एंड रिसोर्सेस दि जाऊँगी राइट रिसोर्सेस दे नीड टू ग्रो एंड मोर कॉपीज ऑफ देमसेल्स तो रिसोर्सेस जमी बॉडी भितर सेल्स ग्रो करे राइट से सब ताकू माने फेवरेबल एटमोस्फियर दि जाऊँगी राइट से एनवायरनमेंट रे से ग्रो कर ना कौन कौन दरकार ना न्यूट्रिएंट्स आम न्यूट्रिएंट्स खाऊँ एनिमल्स मैंने खाऊँ तो
माने ग्रो करूँ मीटा तांकर तो न्यूट्रिएंट्स दिया जाउची फैट्स दिया जाउची ठीक परिमाण में कार्बोहाइड्रेट दिया जाउची एमिनो एसिड्स दिया जाउची राइट टेम्परेचर राइट तो दिस प्रोसेस इन दिस ट्रांसफर इज कॉल्ड बायोरिएक्टर तो ये जो जगह को हमें कहूचे दैट इज कॉल्ड बायोरिएक्टर राइट बायोरिएक्टर कहूचे हमें एंड known as by a sensor fit device right sensor fit device गोटे कंटेनर जमती एटा गोटे अच्छी कंटेनर राइट तो या भितर ही पर्टिकुलर बायोलॉजिकल एनवायरनमेंट क्रिएट कर जाउची कि ए मीट ग्रो करू से सेल्स टा ग्रो करू मीट को एंड मीट पर सेटा कमर्शियल पर्पस पे एलिजिबल हो जाऊ राइट तो पुणी कौन रही किसी एडिटिव्स प्रोसेस्ड विथ एडिटिव्स टू इम्प्रूव टेक्सचर टेस्ट आसापी किसी ऑब्वियसली टी ऐड करा पड़ो लाइक आप न्यूट्रिएंट कंटेंट हो कार्बोहाइड्रेट हो एंड अदर फैक्टर्स राइट अदर जिनस जोटा भी अच्छे से ऐड कर राइट बेसी टाइम नेबिनी छोट जिनिसटा लैब ग्रोन मीट प्रोड्यूसर्स से दैट सेल कल्टिवेशन टेक्नोलॉजी आम जानले eliminates harm to animals and combats environmental impact राइट तो आपन को हत्या भी करा पड़ोनी आ किछि किछि परिमाण रे हमर जो अछि परिवेश प्रति जो अछि टिके इम्पैक्ट रोची तो सेटा मध्ये कमिबो राइट तो ये कौन केमती केमती होची देखो यूजिंग सेल्स फ्रॉम लिविंग एनिमल्स सच एज फर्टिलाइज्ड एग व्हिच इज इंक्यूबेटेड ग्रो इनटू लार्ज मासेस ऑफ मीट तो ये देखो एमती मीट आप रेडीमेड आसो काटा पड़ोनी कि हत्या करा पड़ोनी देन इट इज कट एंड फेसिमल्स इनटू रेगुलर बुचर्ड मीट प्रोडक्ट्स तो यहाँ बेसिकली न्यूज़ थिला गोटे संडे रो एंड कौन केमी कहीं करागला यहाँ देखो सब फर्स्ट तो जो कार्बन गैस एमिशंस केमी हूँ देखो पोल्ट्री फार्म रे मीथेन गैस माने रिलीज हुए राइट मीथेन इज वन ऑफ द गैसेस ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस राइट तो सेटा ये करे बस सेतिकी नहीं आपन जो पोल्ट्री फार्म करूछंती किछरा गछ मध्ये हाणा जाउची लैंड यूज होची तो लैंड यूज हबो गछ कटिबो तो डेफिनेटली गोटे CO2 एमिशन होची राइट CO2 एमिशन बहुत प्रकार होची तो लैंड यूज मध्ये कमेबो राइट लैंड यूज मध्ये कमेबो प्रिवेंशन ऑफ एनिमल क्रुएल्टी मध्ये अछि याकू मध्ये कमेबो फूड सिक्योरिटी राइट तो सेटा मध्ये कमेबो FAO कौन कौन एस्टिमेट ग्लोबल लाइफ स्टॉक जो रेस्पॉन्सिबल अच्छी 14.5% ऑफ एंथ्रोपोजेनिक ग्रीन हाउस गैस एमिशंस देखो माने खाली लाइफ स्टॉक माने ये पोल्ट्री है कि मीट है पर्क पर्क वेस्टर्न कंट्रीज रे बहुत माने कंज्यूम करा जाए किया जाए तो ये सब जिन 14.5% ग्रीन हाउस गैस एमिट होची नॉट ओनली CH4 बहुत किसी गैस हो NO2 जिन होची राइट तो एनीवेज तो देखो beef as a commodity account 41% whereas chicken meat account for 8% right तो similarly the report estimated lab cultivated meat माने 63% लेस हबो right in case of chicken right कम हबो ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम हबो बट प्रॉब्लम्स कोन रोची प्रॉब्लम्स रोची कि लोक माने केमती याकू ग्रहण करचंती सेटा गोटा प्रॉब्लम आउ जेतु लैब रे कल्टिवेट होची मीट लैब रे मीट बना होची तो डेफिनेटली कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मध्ये अधिक रहबो जोटा हम कंसर्न्स कहि परिबा राइट वे फॉरवर्ड जदि आप आंसर रेटिंग लिखुंट तो आप छोट पॉइंट ऐड करेंगे कि एनवायरमेंटल इम्पैक्ट को टिके ना कमेब 63% आम जो कहूँ इन केस ऑफ चिकेन तब आम जाना कि चिकेन जो हो कौन कौन कर नाइट्रस ऑक्साइड आप जानते हैं यहाँ गोटे ग्रीन हाउस गैस यहाँ एसोर एग्जाम आसाला आप मन रखिथे राइट गोटे NO2 और N2 आसाला तो से कन्फ्यूज क्रिएट करे तो मिथेन गैस तो हैंडलिंग एंड स्टोरेज रे हुए मिथेन गोटे बहुत बड़ा ग्रीन हाउस गैस तो the production of livestock generates greenhouse gas emissions CO2 N2O मन रखु nitrous oxide not nitric oxide right तो से जिनटा मन रखिथे एंड मिथेन और CO2 तो देखो कार्बन एमिशंस पर किलोग्राम ऑफ चिकन 6.9 CO2 पर केजी राइट तो मैंने देखो गोटे हिसाब किताब ये अच्छी टे देखीदे आप राइट तो आशा कर वीडियो इनफॉर्मेटिव लगी एंड सब्सक्राइब करूँ एमती वीडियोस मानुथी एंड गोटे सोशल वीडियो मध्य आसो मोर अंडर कंपाइलेशन थैंक यू फॉर वाचिंग यू आर वाचिंग जस्ट नील टॉक्स थैंक यू फॉर वाचिंग कीन ऑन ट्रांसफॉर्मिंग लाइफ्स